स्वागत है जी आपका अरोड़ा डेयरी फार्म के अंदर जी। ये जी आपके लिए लेके आए फर्स्ट टाइमर जी झोटी प्योर मुर्रा। आज 3 दिन की ब्याई हुई भैया, नीचे खीस तैयार है जी, 10 किलो खीस अभी। बहुत ही ठंडी शरीफ, बिल्कुल सीधी जी। बहुत ही बढ़िया शानदार मुर्रा के अंदर फर्स्ट टाइमर जी जुटिया ये। कोई भी मेरा किसान भाई लेना चाहे तो भैया संपर्क कर सकते हो अरोड़ा डेयरी फार्म में जी। कीमत इसकी 1,25,000 रुपये कर रहे हैं जी।